Darling, I'm so happy to have you home. I just can't wait for the family time. आज मैंने तुम्हारे लिए बनाया है beef Wellington with strawberry souffle and peanut colada. And on today's menu, beef lasagna with lemonade. और आज है दाल चावल. दाल में नमक ज्यादा हो गया, खुद निकाल लेना. ये लो प्याज, नींबू छाट के खा लो. क्या मतलब क्या बनाया आज? कुछ नहीं बनाया मैंने आज. गॉर्डन हाउस में मास्टर शेफ लगा हुआ है.